बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आज हम मिर्च का पौधा लगाने लगे हैं। गमला बड़ा है इसलिए उसको नीचे से फिल करने के लिए उसमें कागज़ डालें। अब उसके बाद ये जो हमारे पौधों के पत्ते वगैरह गिर जाते हैं वो पत्ते हैं, इस तरह ये पत्ते डालने से या कागज़ नीचे डालने से एक तो पानी ज़्यादा लीक नहीं करता, दूसरा ये है कि उसका गमले का वज़न भी कम होता है, उठा के इर्द गिर्द कहीं इधर उधर रखना आसान हो जाता है। तो ये डालने के बाद अब इसमें 3 किस्म की चीज़ें मिक्स की हुई है। ये मिट्टी बनी हुई है, इसमें नीम खली है, इसमें आम बाल मिट्टी है और तीसरा इसमें वर्मी कंपोस्ट है जो कि जिसको गोबर खाद भी कहते हैं। गोबर खाद इसमें हमने मिक्स की हुई है। ये मिट्टी तैयार है बिल्कुल। अब इसमें फिल कर देंगे मिट्टी और उसके बाद हम इसको अपने मिर्च का पौधा लगाएंगे। मिर्च के छोटे पौधे हमने पहले बीज से लगाए थे, वो बड़े हो गए। अब उनको हम शिफ्ट कर रहे हैं गमलों में। कुछ टाइम ये इनमें रहेंगे, फिर अगर आप ज़मीन में लगाना चाहें तो उसमें, वरना वो इधर भी उनको ना फ्रूट आ जाएगा। यहाँ भी ये गमला जो है ना मुनासिब साइज़ का, इसमें मिर्च का अगर एक पौधा हम लगा दें तो आराम से ग्रो कर जाता है और बहुत ज़्यादा उसमें मिर्चें वगैरह लगती हैं। पिछले साल मैंने लगाया था तो बहुत अच्छे रहे, तो अभी फिर हम लगा रहे हैं। बिस्मिल्लाह। ये लग गया जी मिर्च का पौधा और इंशाल्लाह इसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। इसमें बड़ी अच्छी ये मिट्टी रेडी की हुई है, तो आप इसको पानी दे देते हैं। चलें माशाल्लाह। आप अभी ये टाइम है कि आप मिर्च लगा सकते हैं, भिंडी लगा सकते हैं, करेला लगा सकते हैं और टमाटर भी लगा सकते हैं। आप भी लगा सकते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।